एक विशाल बंदर जंगल से नीचे आता हुआ भूखा नजर आ रहा है। 2. बंदर चुपके से गांव के खलिहान की ओर खाना ढूंढने जा रहा है। 3. बंदर अपने लंबे हाथ फैलाकर मक्के की ओर बढ़ता है। 4. बंदर जोर से दहाड़ता है, दांत दिखाते हुए। 5. लड़ाई में बंदर गुस्से से अपने मजबूत हाथ घुमाता है। 6. लंबे संघर्ष के बाद बंदर थका हुआ दिखता है। 7. बंदर धीरे धीरे वापस अंधेरे जंगल में लौट जाता है।